तो हेलो दोस्तों, आज हम आपको बताने वाले हैं जब हम वीडियो बनाते हैं तो जो बैकग्राउंड की आवाज़ें आते हैं उन्हें कैसे बंद कर सकते हैं। तो चलिए बताते हैं। उन्हें बंद करने के लिए हमें एक एप्लीकेशन ज़रूरत पड़ेगी जिसका नाम है कैपकट। ये देख सकते हैं आप, हमारे पास है। आपके पास ना हो तो आप लोड कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम इसको ओपन कर लेंगे और यहाँ पर न्यू प्रोजेक्ट पर क्लिक करेंगे। उसके बाद हम एक वीडियो डाउनलोड कर लेते हैं। यहाँ से देखिए हमारे पास गैलरी में, तो आप भी, आपके पास जो भी हो आप ले सकते हैं। देख सकते हैं, ऐड कर लेंगे इसको हम। और हमारा वीडियो ऐड हो चुका है। हम इस पर क्लिक करेंगे और यहाँ साइड में चलेंगे। यहाँ पर आप देख सकते हैं रिड्यूस नॉइज़ का ऑप्शन है, तो आप इस पर क्लिक कर देंगे। ओके कर देंगे। आप सुन सकते हैं हमारा वॉइस हम अपने फ़ोन में आने वाले लोडेड ऐड को हो कैसे चुका बंद है। कर सकते हैं, चलिए आइए बताते हैं। पहले अपने सेटिंग में चले जाएंगे।